किसी को मत बताओ कि तुम क्या करते हो, सबको यही दिखाओ कि तुम्हें तो कुछ आता ही नहीं, तुम्हारी जिंदगी का तो कोई गोल ही नहीं है। जो भी करो चुपचाप करो, दिखावा मत करो। ऐसा करने से न कोई तुम्हें टारगेट करेगा, न किसी को जलन होगी, न ही कोई तुम्हारे डाउनफॉल की प्लानिंग करेगा, और तुम बस आगे बढ़ते चले जाओगे। खामोशी में ताकत है, और हकीकत में तरक्की वही करते हैं जो अपने काम पर ध्यान देते हैं, न कि दूसरों को दिखाने में वक्त जाया करते हैं। दुनिया को तब हैरान करो जब तुम कामयाब हो चुके हो, उससे पहले नहीं। और अगर जिंदगी में हर रोज कुछ नया सीखना चाहते हो तो मुझे फॉलो